हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल कुक एंड क्लीन विद संगीता। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी काढ़ा रेसिपी। ये पीने से आपका सर्दी, खांसी, जुकाम एकदम छूमंतर हो जाएगा, साथ ही साथ आपका इम्यूनिटी पावर भी बूस्ट होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये रेसिपी हमने कैसे बनाए हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमने ये रेसिपी कैसे बनाए हैं। सबसे पहले हम एक भगोने में 2 ग्लास पानी डालेंगे। ग्लास मीडियम साइज का है। अब हम गैस को ऑन कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे 3-4 छोटे छोटे टुकड़े दालचीनी, जिसे हम थोड़ा सा कूट लिए हैं हल्का हल्का करके। दो इलाच, इसे भी हम कूट लिए हैं। सात लौंग, इसे भी हल्का हल्का कूट लिए हैं। 7 गोलकी, काली मिर्च भी आप उसे बोल सकते हैं। इसे भी हम दरदरा करके कूट लिए हैं। 1 टेबलस्पून अजवाइन, 1 टेबलस्पून सौंफ, 12-15 तुलसी का पत्ता, जिसे हम पहले से वॉश करके रखे हैं। 1 टेबलस्पून कच्चा हल्दी ग्रेटेड। कच्चा हल्दी के जगह पे आप हल्दी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं। और 1 टेबलस्पून ग्रेटेड अदरक, और हम इसमें ऐड करेंगे 1/2 टेबलस्पून काला नमक। अब हम सारे चीजों को एक साथ अच्छा से मिला देंगे और गैस का फ्लेम एकदम स्लो कर देंगे और पानी को तब तक खौलाएंगे जब तक ये पानी एकदम हाफ ना हो जाए। हमने 2 ग्लास पानी ऐड किए थे, तो ये जब तक 1 ग्लास ना हो जाए। 1 ग्लास या तो 1 ग्लास से भी थोड़ा कम, लेकिन ज्यादा नहीं होना चाहिए। और इसे हम ढक देंगे। दस मिनट बाद हम खोल के देखेंगे। देखिए पानी एकदम हाफ हो गया है, हाफ से भी ज्यादा खत्म हो गया है। हाफ से ज्यादा खत्म होना ज्यादा अच्छा है, क्योंकि जितना पानी कम होगा उतना ही जो मटेरियल हमने डाले हैं उसका एक्सट्रैक्ट अच्छा से निकल जाएगा इस पानी में, और वो ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस पानी को हम छान लेंगे। इस पानी को छान लेते हैं। इस पानी को गरम गरम आप सोने से पहले इसको पी सकते हैं। 2 टेबलस्पून आपको लेना है। आगे मैं बता देती हूँ इस पानी को कैसे आपको पीना है। 2 टेबलस्पून हमने 1 ग्लास में ले लिए हैं और इसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून हनी। हनी ऐड करके अच्छा से इसे मिला लेंगे और गरम गरम सोने से पहले आपको ये पानी पीना है। आप दिन में 3 बार इसे ले सकते हैं। गरम गरम पीना है। इसको पीने के बाद आपको ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीना है। 3-4 दिन अगर आप इसे पिएंगे तो आपका सर्दी, खांसी, जुकाम बहुत अच्छा से एकदम छूमंतर हो जाएगा और साथ में इम्यूनिटी बूस्ट भी करेगा।